ओके जस्ट देयर इज अ होल, तो ये होल सी रहा है, एक लाइफ हैक है। तो देखते हैं, हम कॉमनली तो हम बहुत करते हैं, पर ये लाइफ हैक में क्या करता है चलिए देखते हैं। ठीक है, जो वो सी रहा है एकदम से सी रहा है। ओके, हम भी तो ऐसा ही करते हैं। ठीक है, कर रहा है कर रहा है। अरे भाई, मतलब बहुत बहुत ये जो ये लाइफ हैक है ना, लाइफ हैक है, तो ये बहुत कॉमनली बहुत अच्छे तरीके से किया है। तो एक लाइक ठोक दो भाई।